नैना भीगे भीगे जाए कैसे इस भाई ने अपनी धनों में से फ्यूल ले लिया है और अब ये काफी खुश भी लग रहा है। दोस्तों, आपको भी अगर कोई ऐसा मदद मांगता हुआ मिले तो उसकी मदद जरूर करना। पता नहीं किस मजबूरी में मदद मांग रहा हो। जैसे इस भाई की बाइक में फ्यूल खत्म हो गया था। अकेला बंदा तो बाइक को जैसे तैसे खींच ले जाता है, परंतु इसके साथ तो 2 लड़कियां भी थी। और हाँ दोस्तों, अपनी गाड़ी को घर से निकालने से पहले फ्यूल जरूर चेक कर ले, नहीं तो इस भाई की तरह आप भी फंस सकते हो। तो अब आगे चलते हैं अपनी मंजिल की तरफ, और ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय श्री राम।